बाद दुवाओं में आपस में इख्तराफ पाया जाता है मिजाज का यानी एक नियाम में दो तलवारें नहीं रह सकती उनको आपस में नहीं मिलाना चाहिए मगर बाज हैं जिनमें मिलाने में हरज भी कोई नहीं मसलन यही है बेलाडोना एकोनाइट इसके साथ अगर आप बाजों में जल्सियम भी मिला दें तो कोई नुकसान नहीं और बाद मैंने आर्सनिक भी साथ मिला के देखा है इसलिए कि वबा है उसमें कसरत से लोग मरीज आ रहे हैं अब मैं कहाँ करता फिरूंगा इसलिए वो छठा बनाया हुआ छोटा सा ये दे दिया लेकिन हकीकत यह है कि अगर एक दवा मिल जाए तो जैसा वो फ़ायदा देती है वैसे छट्टा फ़ायदा नहीं देता बाद मुझे ये भी करना पड़ा कि चार पांच दवाएं इकट्ठी बना के दी हैं मरीज को फ़ायदा नहीं हुआ तो उन्हीं में से एक दवा चुनी और वो अकेले भी तो फायदा हो गया इसीलिए जो चोटी के होम्योपैथ डॉक्टर हैं वो ये पसंद नहीं करते कि अलग अलग मिलाकर दवाएं दी जाएं मगर अक्सर ऐसे रसीयत करने वाले बिल मजबूर हो जाते हैं कुछ ना कुछ जमा करने पर उसकी वजह यही है कि होम्योपैथ अगर पूरे होम्योपैथी के तकाज़ों को पूरा करके इलाज करेगा तो वो मुश्किल दस बारह मरीज दिन में देख सकेगा और चूँकि होम की फीस भी थोड़ी होती है इस ज़माने में वो फाका करने वाली बात है और फिर मरीज़ इतने हैं जिनको वो भाई मरीज़ वगैरह वो क्या करे बेचारा तो इसलिए ये रुझान शुरू हो चुका है वो लोग जो पहले इसको सख्ती से रद्द करते थे उनमें भी अब ये रुझान बनाते हैं लेकिन ये एहतियात रखनी चाहिए कि ऊंची पोटेंसी में ना बनाई जाए वाजफा एक मरीज जो है वो बहुत लंबी चल जाती है इसलिए मैं तो अक्सर थर्टी तक ही रहता हूं या कभी दो सौ तक पहुंच गया बार सूरतों में रात 30 तीस में और हजार में या लाख वगैरह में जमा नहीं करता ऐसा मरीज जिसके लिए आपको ऊंची ताकत में दवाई देनी हो वो मरीज रोजमर्रा का मरीज ही नहीं है ऐसे मरीज तो शास्शाज आपके सामने आते हैं अगर आप उनके लिए भी वक्त ना दे सकें और पहचान ना सकें दवा को तो आपको हकीम नहीं है कि इतनी उसी तरह की दवा इस्तेमाल करें ऐसी दवाएं दवाएँ बाफ़ा बहुत गहरी मर्जों में इस्तेमाल करनी पड़ती हैं जहाँ मौत का ख़तरा दरपेश होता है वहाँ छठे नहीं चलते वहाँ अगर आपकी दवा सही हुई तो काम करेगी वरा नहीं करेगी